अगर ये खुल जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं इसकी, ठीक है ना। बैठो मत, बैठो भाई, बैठो। इजी गोप्रो तो क्यों डर के बैठ गए? ए भाई गोप्रो बना ले भाई, यार छोटे यार दोनों। Finally! Yeah, bro, finally you did it. First experience. दिल से होना चाहिए जज्बा, हो जाता है। डरना नहीं है, डर से डर को एंजॉय करना है। गाड़ी टिकी, गाड़ी स्केल लीटर बैठ, और वो आपको उस टाइम में आपको वही फील करने की उसको तो वही मतलब मैं ही अब स्ट्रॉन्ग मीटर डर जाती तो नहीं होता ना हमारी
नीचे ऐसे होता रहता है, हाँ ये ऐसे ऊपर नीचे होता रहता है। हाँ हाँ बहुत स्ट्रॉन्ग गस्ट आ रहा है बीच में ना, 50-60 किलोमीटर पर आवर। तो आप इतने विंड स्पीड से पहले भी करते हो? हाँ हाँ ब्रो, ये तो कम है, ये कम है। ये कम है ना। देखो आप ऐसी ऐसी बातें बताते हो ना, मुझे फिर नॉर्मल लगता है। नॉर्मल ही है। Don't be scared bro यार, why you so scared? आपको आपका एक्सपीरियंस है ना, मेरा फर्स्ट टाइम है। मेरे हाथ में चलते ब्रो। जब भी नीचे जाता है तब भी विंड स्पीड लगती है। जब भी नीचे जाएगा, हम पिन के पॉजिटिव खेलते हैं, वो डबल स्पीड में विंड स्पीड ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो अपना टेल पिन में जाएंगे तो पॉजिटिव स्पीड डबल होता है, वरना विंड की पढ़ना पड़ता है कहाँ से डायरेक्शन से चला हुआ है। स्ट्रॉन्ग विंड है, नीचे नहीं आने दे रहा है। बहुत स्ट्रॉन्ग था भैया। क्या भैया? ये स्टंट था? अब तो स्टंट कर